यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है और इसके साथ हमको ये मिला है और ये काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में दिया है, महंगा सा प्रोडक्ट्स। तो इसको निकाल लेते हैं सबसे पहले। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हम ये पावर सप्लाई की, जो कि कूलर मास्टर की है, MW ब्रॉन्ज 650 V3 और ये ATX 3.1 जो नई वाली आती है वो वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके की पैकेजिंग दे के रखी हुई है। यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस वगैरह लिखी हुई है, यहाँ पे देख सकते हो। 120 mm HDB फ़ैन, टिपिकल एफिशिएंसी 88%, ऑपरेटिंग टेम्परेचर, जो भी प्रोटेक्शंस, रेगुलेटरी जो भी चीज़ें हैं, जो भी कनेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं वो यहाँ पर दे के रखे हुए हैं। इसका DC आउटपुट कितना है और टोटल ये 650 वाट की जो है पावर सप्लाई है। तो यहाँ पर ये आपको सारी प्रोटेक्शंस मिल जाती है, UVP, OVP, OPP, OTP, SCP, जो भी प्रोटेक्शंस है। ये जो है दोस्तों मैंने अमेज़ॉन से मंगवाई है ये पावर सप्लाई, और ये मतलब RTX, ये जो टेक्नोलॉजी है RTX सीरीज़ के साथ काफ़ी अच्छी काम करती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको 80+ ब्रॉन्ज रेटिंग मिलती है। ATX 3.1 टेक्नोलॉजी यहाँ पे दी गई है। 5 ईयर्स की आपको यहाँ पे वारंटी मिलती है। जो जितनी वाटेज है उससे 1.5 गुना ज़्यादा भी पावर आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। दिस यूनिट इज़ आइडियल फॉर यूज़ विद 40 सीरीज़ GPU। 40 सीरीज़ GPU के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देखिए इस तरीके के एम्बोस्ड केबल देखने को मिलते हैं आपको। 120 mm HDB फैन, हाइड्रोडायनामिक बेयरिंग फ़ैन मिलता है, जो कि लॉन्ग लास्टिंग, क्वाइट एंड इफेक्टिव कूलिंग देता है। यहाँ पे सब यहाँ पे इसके फीचर्स लिखे हुए हैं। और यहाँ पर देखिए ये फ़ैन कर्व और ये जो है एफिशिएंसी कर्व है। जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। यहाँ पर बॉक्सिंग कर लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको कोई सील वगैरह नहीं मिलती है, डायरेक्टली आपको इसको ऐसे ओपन करना है और यू कैन सी द ब्यूटी। एक्चुअली यू कांट, यहाँ पर ये कुछ पेपर वर्क्स वगैरह है, देख सकते हो आप। इसको साइड में रखते हैं और मेन चीज़ पे आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमें इस तरीके का पावर केबल मिलता है। बस ये आपको मिलता है पावर केबल। उसके बाद तो हमें डायरेक्टली यहाँ पे हमारा प्यारा पावर सप्लाई मिलता है। और ये केबल्स है, वैसे ये मॉड्यूलर नहीं है, नॉन मॉड्यूलर है, इसलिए इसमें केबल जो है आपको। उसके बाद यहाँ पर इसके में ये माउंटिंग स्क्रूज, यहाँ से आप इसको फिट विट करोगे उसके स्क्रूज मिलते हैं। अब चलिए मेन चीज़ पर आते हैं। इसको यहाँ से ऐसे निकालेंगे हम। तो ये रहा इसका, यहाँ पे देखो ये भाई ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इसकी केबल्स लग रही है मेरे को। ये मॉड्यूलर, नॉन मॉड्यूलर ऑब्वियसली ये प्राइस रेंज में आपको मॉड्यूलर नहीं मिलता। मॉड्यूलर में कैसा रहता है कि यहाँ पर ये वायर डिटैच हो सकते हैं और आप इसको अटैच कर सकते हो जितने आपको ज़रूरत है, तो उससे पावर सेविंग वगैरह मिल जाती है। लेकिन आपको यहाँ पर ये बजट में सारे पावर सप्लाई मॉड्यूलर ही मिलेंगे अभी तो फ़िलहाल। वारंटी वॉइड इफ़ रिमूव, कि अगर ये सील अगर आपने रिमूव कर दिया, यानी स्क्रू का सील है, तो आपकी वारंटी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। बाकी ये उस तरीके से काफ़ी ज़्यादा भारी भी नहीं है, हल्का सा है और मतलब वेट में। और आपको अंदर का भी इसमें से जो है सब जो इसके पार्ट्स है वो भी आपको यहाँ से दिख जाते हैं। तो अब जो है हम इसको अपने जब CPU में लगाएंगे और फिर जो है हम चेक करेंगे ये किस तरीके से वर्किंग कर रहा है। बाकी आप देख सकते हो केबल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर 24 पिन जो है केबल मिलती है। साथ ही में जो है मोलेक्स कनेक्टर है वो सब मिल जाते हैं। एक मोलेक्स कनेक्टर है और भाई दुनिया भर की PCI एक्सप्रेस स्लॉट है, ये ग्राफिक कार्ड में लगाने के लिए है। और ये दो भाई ग्राफिक कार्ड में लगाने के लिए है। ये 2 SSD में लगाने के लिए भी बहुत सारे मतलब दुनिया भर की चीज़ें दे रखे हैं। मोलेक्स के भी 2 कनेक्टर दे के रखे हुए हैं। और भाई बहुत सारा केबल यहाँ पे आप देख सकते हो।
दे के रखा हुआ है। तो ये थी कुछ अनबॉक्सिंग 650 वाट कूलर मास्टर पावर सप्लाई की। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।